गाइस हमारे लिए नया था, ये देख रहे हो आप। चलो मैं इसका एक गाना बताऊँ। ये आपको बता सकता है एक गाड़ी का संचार। और ये देखो, इसको खोल भी सकते हैं हम, इसको ओपन भी कर सकते हैं। और ये देखो हमारा कांच, ये ऐसे भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है। इसका हाँ, ये देखो इसके पीछे एक कैमरा भी लगा होता है जिससे ये शूटिंग करता है। और यहाँ पे चाबी का भी है, हम इसको ओपन भी कर सकते हैं। इसका है ब्लू कांच है। और ये देखिए हमने स्कूटी भी ली है साल की 2 महीने पहले। और हाय गाइस, नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलेगा। थैंक्स।